आपके पास Realme C70, C73 या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप स्क्रीन लॉकिंग साउंड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। तो जब भी आप अपनी लॉक स्क्रीन ऑफ करते हैं तो इस टाइप से एक हल्की सी आपको टोन आती है, इस टाइप से। बहुत कम टोन है ये, बट रात के टाइम अगर आप शांति में कहीं भी फ़ोन चलाते हैं ना, बहुत तेज़ आवाज़ आती है इसकी। तो इसको आप ऑफ़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है, स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब नीचे आपको मोर साउंड्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ से लॉक स्क्रीन साउंड को आपको ऑफ़ कर देना है। तो जब भी आप स्क्रीन लॉक करेंगे तो आपका साउंड रिमूव हो जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से अदर साउंड्स भी रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि स्क्रीनशॉट साउंड, डिलीशन साउंड। अगर आपका टच साउंड ऑन है तो वो भी आप ऑफ़ कर सकते हैं। इस टाइप से इसे ऑफ़ कर लेंगे। अब जितनी बार भी आप अपनी स्क्रीन को ऑफ़ करेंगे, यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आता है, साइलेंटली बिल्कुल आपकी स्क्रीन ऑफ एंड ऑन हो जाती है। तो इस टाइप से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। रिंगटोन से रिलेटेड और भी वीडियोज़ देखने के लिए आई बटन पर क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।